एलेक्सा, मेरा शकल कैसा है? तेरा शकल सुअर जैसा है। पर तुमने तो कहा था मैं हैंडसम हूँ। अबे सुअर, मैंने तो मजाक किया था। तू सुअर, तेरा बाप सुअर, तेरा पूरा खानदान सुअर। I got broads in Atlanta, just to lean the family. भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। ये फ्लोर है, खराब है। एलेक्सा, आई लव यू। चुप, ठरकी लड़की नहीं मिला तो हमको लाइन मारेगा। No, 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 no. भाई पता है लिफ्ट में ऐसा पाद मारा कि मेरा चड्डी में छेदा हो गया। भाई पार्टी बोल के लंगर का बिरयानी खिला दिया ना, मेरा पेट दर्द कर रहा है। पिछवाड़ा चल रहा है। पिछवाड़ा चल रहा, खाली पाद पे पाद आ रहा भाई सुबह से। एलेक्सा, आज मुझे हल्का हल्का क्यों लग रहा है? तुमने आज चड्डी नहीं पहनी है इसलिए तुझे हल्का हल्का लग रहा है। No, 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 no. No, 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 no. मजा आया।